क्या पढ़ते हैं? अब आई का साउंड क्या होता है मैंने? आई क्या होता है? आई और डी का? डो क्या हो गया? क्या हो गया ये? आइडिया क्या पढ़ने से? आइडिया। अभी बताओ ए का साउंड क्या होता है? आ क्या होता है? आगा रो ये क्या हो गया? ई में क्या होता है? ई की मात्रा आगा एरिया क्या हो गया ये? एरिया। अभी देखो एफ का साउंड क्या होता है? एफ का साउंड क्या होता है? गो